दोस्तों नमस्कार, घरेलू चिकित्सक चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं हूं महेश शर्मा। दोस्तों आज हम बात करेंगे सर्दियों के मौसम में होने वाली आम प्रॉब्लम यानी गला दर्द, गले का इन्फेक्शन, गले में खराश और बलगम का ज़्यादा आना। इन सभी समस्याओं के लिए एक आसान सा घरेलू उपाय जिसको आप करेंगे तो चुटकियों में आपकी ये सभी समस्याएँ दूर हो जाएंगी। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आगे भी इस तरह के वीडियोस आपको मिलते रहें। तो दोस्तों आइए जानते हैं वो कौन सा नुस्खा है जिससे आप इन सभी समस्याओं से निजात पा सकते हैं। दोस्तों इस नुस्खे से आप सर्दी, खांसी और जुकाम से भी आसानी से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो वो नुस्खा है, आपको एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा लेना है और उसे गैस में अच्छी तरह से गर्म कर लें। उसके बाद बीच में से चीरा लगा लें और उसमें सेंधा नमक भर दें और उसको मुंह में रखकर धीरे धीरे आपने चूसना है। याद रखिए कि उसको चूसते रहना है, काफ़ी देर तक उसे चबाना नहीं है। जितनी देर तक वो मुंह में रहे आपको हल्का हल्का चूसना है। इससे आपकी गले का दर्द, गले का इन्फेक्शन, गले में खराश, बलगम का ज़्यादा आना, खांसी, जुकाम सभी चीज़ों में आसानी से आपको लाभ प्राप्त हो जाएगा। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे भी इस तरह के वीडियोज़ आपको मिलते रहें। धन्यवाद।